क्या नाम है? देविका कुमारी। क्या? देविका कुमारी। देविका कुमारी। हाँ। और ये दवाई जो पी रही है कैसे लग रहा है? अच्छा लगा। अच्छा। क्या हुआ था? सर्दी। सर्दी हुआ था। कितना दिन से सर्दी हुआ था? बहुत दिन से। बहुत दिन से? 2-3 दिन से। 2-3 दिन से खांसी हो रहा था, हाँ। सर्दी हो रहा था। हाँ। हाँ। तो ये दवाई पी करके कैसे लगी? अच्छा लगा। अच्छा लगा। कितना दिन पिए थे? बहुत दिन पिए थे। नहीं, अभी कितना दिन पिए थे ये दवाई? 6-7 दिन। 6-7 दिन। कितना करके? आधा टिप्पे। आधा टिपी। हाँ, कैसे लगता है दवाई? अच्छा लगता है। अच्छा लगता है। हाँ। ये कौन सा जगह है? ये शिकारी पाड़ा। शिकारीपुरा। कौन दिया ये दवाई? कौन दिया? आपको। कौन दिया था ये वाला दवाई? मेरा पापा। पापा दिए है? हाँ। अच्छा अच्छा, ठीक। हाँ, ठीक है, ठीक। थैंक यू। हाँ।